आत्मीय सज्जनों, आप सबका एक बार पुनः हमारे चैनल अध्यात्म रहस्य पर हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको चिकित्सा संबंधी कुछ विचार देने आया हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं, हम अपने इस चैनल पर अध्यात्म से जुड़े हुए विचार एवं भजन आप सबके लिए प्रस्तुत करते रहे हैं, आप सबके लिए लाते रहे हैं। लेकिन अब हमारे लिए सबसे बड़ी चुनौती है शारीरिक व्याधि, जो बहुत ज़्यादा आज समाज में व्याप्त है। हर व्यक्ति आज बीमार है। तन इतना ज़्यादा बीमार है कि हम मन के प्रति जागरूक ही नहीं हो पाते। इसलिए ऋषियों ने कहा था, पहला सुख निरोगी काया। तो उसी संबंध में हम कुछ सूत्र लेकर आए हैं, और वो सूत्र जो हमारे ऋषियों ने 3000 साल पहले उसे जांचा था, परखा था, खोजा था, उसे हम सब के लिए लाया था। चाहे वो महर्षि सुश्रुत हों, बांगभट्ट हों, महर्षि चरक हों, उन्हीं के खोज और उन्हीं के सूत्रों पर आधारित जो हमें श्री राजीव दीक्षित जी से या स्वामी रामदेव जी से या अन्य हमारे मनुष्यों से, वैद्यों से जानने को मिला, और जिसे हमने भी अनुभव किया, जिसे हमने भी लोगों को दिया और उसका परिणाम हमें बहुत अच्छा मिला। तो उसी पर आज हम आपको कुछ देने आए हैं। चूँकि अभी कोरोना वायरस का कहर है पूरे देश में, और इसमें किसी को थोड़ी सी भी सर्दी जुकाम खांसी हो जाए तो आदमी घबरा जाता है, वो आदमी परेशान हो जाता है, और अगल बगल वाले भी डर जाते हैं। हालांकि ये सावधानी की बात है, सावधानी रखनी चाहिए और हमें सजग होना चाहिए। लेकिन छोटी सी सर्दी, छोटे से जुकाम के कारण तुरंत घबराना, तो उसके लिए हम या तो अंग्रेजी दवा ले लेते हैं या कुछ और इधर उधर करते हैं, पर आराम नहीं मिलता और हम परेशान रहते हैं। लेकिन आज आयुर्वेद का ही एक नुस्खा बहुत ही सुंदर, बहुत ही कारगर, बहुत ही रामबाण, कच्ची हल्दी, आप सब जानते हैं, भोजन में प्रयोग करते हैं और वो हर जगह मिल जाता है। लेकिन लेना हमें कच्ची हल्दी है, और वो खेत से निकाला हुआ हो, खेत से निकला हुआ कच्ची हल्दी, उसको पीस लें, कपड़े में छान लें और उसका रस निकाल लें, और उसमें उसको थोड़ा गर्म कर लें, और फिर जब वो हल्का नॉर्मल हो जाए तो 1 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम खाली पेट लें। किसी भी तरह की समस्या होगी दूर होगी। बहुत हाई पावर यह दवा है,